नमस्कार, मैं डॉक्टर एच के भाटी, कंसल्टेंट फिजिशियन। हमारा पता है शेरपुर रोड, थाने के पीछे मंदिर के पास, कस्बा ककोट। आज हम बात करेंगे वूपिंग कफ के बारे में, जिसे आम बोलचाल में काली खांसी भी कहा जाता है। ये बोर्डेटेला पर्ट्यूसिस नामक बैक्टीरिया के कारण होती है। ये एक गंभीर संक्रामक बीमारी इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसमें सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और ये वयस्कों की अपेक्षा छोटे बच्चों में अधिक पाई जाती है। अगर आपके किसी जानने वाले को काली खांसी हो गई है तो उसको तुरंत मास्क पहनाएं, क्योंकि बिना मास्क के दूसरे लोगों को संक्रमण होने का खतरा बढ़ सकता है, परिवार के लोगों को संक्रमण हो सकता है। और अपने नज़दीकी क्वालिफाइड डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। इसका घर पर इलाज करना या मेडिकल स्टोर से दवाई लेकर खाना आपके बच्चे के लिए या आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदेह हो सकता है। मैं यहाँ पर वयस्कों के लिए कुछ आयुर्वेदिक उपचार बता रहा हूँ। अगर किसी वयस्क को काली खांसी है तो उसको 125 mg फिटकरी बसम, लगभग 60-62 mg प्रवाल पिष्टी भस्म और लगभग 250 mg काकड़ा सिंगी चूर्ण, तीनों को एक साथ मिलाकर सुबह शाम शहद के साथ चटाएं। ध्यान दें कि औषधि सेवन के समय पर 1 घंटे पहले और 1 घंटे बाद मरीज को कुछ भी पेय पदार्थ या खाद्य पदार्थ ना दें। अगर 5 साल से ऊपर के बच्चों को काली खांसी है तो जो डोज मैंने बताई है उसको आधा कर दें, लेकिन ध्यान रहे कि ये दवाई किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर की देखरेख में लें। अगर आप इस प्रकार की और भी जानकारी हमसे चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।